मैगी नूडल्स बनाने के लिए सबसे पहले हम तेल गरम करेंगे, उसमें जीरा डालेंगे, फिर इसमें प्याज और हरी मिर्ची डाल देंगे, फिर टमाटर डाल देंगे, इनको भून लेंगे अच्छे से मीडियम टू लो फ्लेम पर। फिर हम इसमें मसाले डालेंगे, नमक, लाल मिर्च पाउडर और मैगी मसाला पाउडर, अच्छे से मिक्स करेंगे। फिर पानी डालेंगे, इसमें मिक्स कर देंगे, फिर हल्दी पाउडर डालेंगे, मिक्स करेंगे। फिर हम इसमें बची हुई सब्जी डाल देंगे लौकी की, अच्छे से मिक्स करेंगे। आप कोई भी सब्जी डाल सकते हो, ढककर पका लेंगे मसाले को। फिर हम इसमें मैगी नूडल्स के पैकेट डाल देंगे, 4 पैकेट डाल रही हूँ मैं, 4 पैकेट मैगी बना रही हूँ। ढककर पका लेंगे, फिर पलट देंगे इस तरीके से, फिर से ढककर पका लेंगे। गैस का फ्लेम मीडियम टू लो रखेंगे, अच्छे से मिक्स करेंगे। फिर से इस तरीके से मिक्स करते हुए ढककर पका लेंगे। तो ये हमारे मैगी नूडल्स बनकर तैयार हैं। गर्मा गर्म सर्व करेंगे। धन्यवाद।